Hi everyone, this is Jyotikant from Fund Residency Shomnath. I am coordinating with my executive chef, Mr. Sanjay Shaha, who is going to show you a midnight recipe of Thepla burrito. First of all, really thanks to my Amul team and brand, which is the Taste of India. Like we can say, most of the people in India have grown up on Amul cheese and butter. It is probably the well-known dairy and brand in the country. Thanks to Amul team, and really thanks to give opportunity to my executive chef, Mr. Sanjay Shaha, to show a midnight snacks of Amul on Amul. Please come to my chef. I will come and just show you to meet him. Please come. Namaskar. Very good evening. Buona noches. This is Sanjay Shah as executive chef in the Fun Residency Somnath, and welcome to you all. Okay, please come and join Amul. Okay, and it's a best opportunity to give by the Amul. Okay, and from you also. Thank you. First of all, I want to tell the menus what we have. Want to make tonight, that is a Mexican dish. It's called burrito. In Gujarat, so we're gonna make a little fusion, like a Gujarati and the Mexican. So what we're gonna make, that is called Thepla burrito. As you all know, Thepla, that is a kind of roti which is made by Rolui Tata. Okay, and we'll put some jeera powder, haldi powder, and some paprika powder, little bit of salt, and I'm gonna make a thepla with the spinach. So before I tell you all those things, I want to tell you about these all the ingredients what we're going to use, okay, for the thepla burritos. First of all, I want to show all of the ingredients what we use from the Amul, okay. Here we have Amul butter and the paneer. We have the Amul processed cheese and the cream and the other ingredients as you said here. Okay. And if I want to start these things, I want to explain a little bit of Mexican. So it's going to be very easy to understand what is this actually. The Thepla burritos, it's a Mexican dish as I told you. And when I say the Mexican, तो Mexican बोलते ऐसा लगता है कि a Mexican cowboy, it's such a very nice food, okay. Excuse me, sir. There is a question. More than I can tell you, more than 400 people has already been joined with us, and okay. There is a questions has been come from Ms. Shonali. That recipe name, please. Recipe name that is Thepla burritos, okay. And burritos, as I told you, that's a Mexican dish. Okay. Burritos, basically, it's the same like a rotis, but you use in the Mexican. That's what I want to tell you before the Mexican. So, aisa kijiye, main thoda sa aapko ek visit karwata hu within 5 minutes. Let's go to Mexico. Okay. So, Mexico, ye jo khana hai burritos. Burritos, basically, it's come so many years ago around 9000-10,000 BC, okay, there is a place, it's called Mesoamerica. That's a north part of America, okay. So it's like Belize, Honduras, Ensenada, those kind of areas, those kind of region is comes with the Mesoamerica. So aisa Mesoamerica jo region hai jahan pe ye log rehte the, it's called Paleo India. Okay, Paleo Indian, they are the civilians, and the another civilians, it's called the Maya. The Maya people and the Pablo, they when they come in Mexico, okay, and they start to cultivate corn, they cultivate tomato, capsicum, and the beans, okay, those kind of things they start to grow up. तो धीरे धीरे उन लोगों ने ऐसा चालू किया, फिर उन लोगों ने थोड़ा स्पाइसेस लाइक ए ब्लैक पेपर, दोस काइंड ऑफ थिंग्स
दे ग्रो. तो बुरीतोस ऐसा कि जो बेसिकली इट्स फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स कम्स विद द मेज आटा, जो मेज यानी कॉर्न, दैट्स दे आर मेन ग्रेन्स फॉर द ग्रोज. ओके, तो मैक्सिको में जो भी है इट्स बुरीतोस जो बनते हैं वो बेसिकली आटा से ही बनते हैं, जैसे हम लोग इंडिया में रोटी बनाते हैं. इट्स अ सेम थिंग, यू कैन से द रोट इज एक्चुअली इट्स अ वेरी थिन ब्रेड. ओके, एंड इट्स द डो इज मेक विद द आटा एंड द वाटर ओनली. ओके, देन यू कैन पुट अ लिटिल बिट सॉल्ट ऑन इट. एक्सक्यूज मी सर, अगेन सॉरी टू इंटरप्ट यू, अगेन देयर इज अ क्वेश्चन, इज दिस अ मेथी पराठा? इट्स नॉट अ मेथी पराठा, मोस्टली द गुजराती हियर दे यूज टू मेक द मेथी थेपला एक्चुअली, बट हियर आई यूज द स्पिनच बिकॉज the spinach it's a very popular and all over the world. Okay, if you go the another world also, I've been in so many places, even in the Mexico, I've been so many places around the Caribbean side of the Mexico, around the Pacific side of the Mexico, and there is very nice people over there also, so many kinds of food, and even they use the very popular of the seafood. Okay, and of course when it comes for the food, it's already comes for the drinks also. So Mexican also very popular for the so many kinds of cocktails and other drinks like tequilas and the margarita, pina colada, those kind of drinks is they enjoy. Okay, if you go to the Mexican the restaurant side, okay, they enjoy with the food and the drinks also. And there is very famous beer which you go with this burritos. Whoever the drinks people, there is so many guests, they like the drinks also for them. Like the burritos is very much go with the one kind of beer, I don't want to tell that name, but that's a very popular right now last 7 months, so I hope you understand. So that's a branded beer, it's from the Mexican region, it's very popular. Okay, and it's good with us, and whoever drinks okay with this food, I can let you know later. So ye tha burritos ka kahani. Or burritos means that's a Mexican word, burrito. It's come from burro. Burro in the sense it's a funny word, like it's a little donkey. So burritos actually ye jo burrito kaha gaya, basically manna ye hai ki ek chota sa bread ke andar there is so many meats and the vegetable whatever they put the ingredients, the lot of ingredients they stuff on that ब्रेड. सो दैट्स वाई लाइक ए डंकी के जैसा, मतलब उसके पीछे जैसा कि लॉट्स ऑफ सामान उसके ऊपर थोप दिया जाता है, तो इट्स लाइक ए दैट देयर इज सो मेनी स्टफ इज स्टफ्ड इन द ब्रेड, दैट्स अ बुरीतो एक्चुअली. ओके, सो लेट्स गो स्टार्ट विद द बुरीतो, एंड बिफोर द आई वॉन्ट टू शो द ऑल द इन्ग्रीडियंट्स वॉट टू वी यूज इन द मैक्सिकन फूड. ओके, and one thing before the start I want to tell you one more thing. There is so many Mexican food, it's look like the same but it's not the same actually, it's a same but a different region, a different stuffing it's goes to the burrito. Okay, and there is some other places, like if you go to the Texas side, okay, there's a desert side of the Mexico, they use the taco also almost the same thing, it's made with the corn. Okay, and in the Pacific side or the Southeast side, if you go like Belize, Honduras, Ensenada, okay, there is they start the burrito and then the it's called the tortilla. Excuse me sir, there is a lots of request is coming, please Hindi mein bataein. Acha, tortilla jo hai actually it's a spelling tortilla, so kya hota hai ki bahut time l or j those kind of letter ये साइलेंस रहता है मैक्सिकन वर्ड में, सो इट्स नॉट ए टॉर्टिला, इसको टॉर्टिया बोला जाता है. एंड देर इज वेरी फेमस चिलीज हेयर, आई वॉन्ट टू शो यू दिस वन, इट्स अ स्पेलिंग इज जे ए एल ए पी ई एन ओ, इट्स कॉल्ड अलापेनो, नॉट द जालापेनो. ओके, इफ यू वॉन्ट्स टू सर्च इन द साइड यू कैन फाइंड इट. ओके, देर इज अनदर चिलीज ऑल्सो हेयर, दिस आर वेरी फेमस इन द मैक्सिको. ओके, there is so many foods as I want to tell you, like if you we have a ensalada, we have
tortilla, we have a there is a fajitas, burritas. Those all those are the same. They made with the burritos on. I mean tortilla. Okay. Let's go start to make a burrito. In between, there is a thanks. A lots of thanks is coming that you are a Bengali, and the Bengali language definitely they said that Sef, your tone is like Bengali, so they are proud of it. Thank you very much. Thank you. So let's go start. Yes. मैंने little bit request से थोड़ा सा loudly भी, जैसे हम लोग यहाँ पे टाइम थोड़ा सा कम है तो आई जस्ट एक्सप्लेन कर दो दोस्त। मैंने यहाँ पे थेपला के लिए ये आटा गूंदा, जिसमें मैंने बताया वहाँ पे जो आटा के साथ इसमें हल्दी पाउडर है, इसमें रेड चिली पाउडर है, इसमें क्यूमिन सीड पाउडर है, ठीक है, धनिया पाउडर है, धनिया है, और इसमें स्पिनच दिया हुआ, जैसे हम लोग मैंने यहाँ पे इसको आटा गूंद के इसका पेड़ा बनाया। एंड ऑल द इंग्रेडिएंट्स आई वांट टू टेल यू, देयर इज ए कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम, इट्स ए येलो कैप्सिकम ऑन द येलो बेल पेपर, दैट्स अ रेड बेल पेपर ऑफ द रेड कैप्सिकम। यहाँ पे जुकीनी, इट्स लाइक हियर, एंड येलो स्क्वाश। यहाँ पे कॉटेज चीज, अमूल कॉटेज चीज, वी हैव अमूल प्रोसेस्ड चीज, द टमेटो, किडनी बीन्स और द राजमा, कॉर्न, वी हैव ए चॉप्ड टमेटो, वी हैव ए अलापेनो विच आई मेड इट प्रिजर्व इट, इट्स मेड बाई इट्सेल्फ माई सेल्फ ओनली। ये एवोकाडो है, वेरी फेमस है, ओके, एंड वेरी कोलेस्ट्रॉल, बहुत हेल्दी फूड है। ये ग्यूकामोले है, ग्यूकामोले सॉस। ये धनिया पत्ता है, द ऑनियन, ओके। I'm gonna put some ghee here. You can put the butter also. ये अमूल घी है, मैं थोड़ा सा पैन में डालूंगा। ये मेरा पालक थेपला, यानी स्पिनच थेपला। सिर्फ एक बार फिर से रेसिपी नेम बता दीजिए, बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही है रेसिपी नेम। थेपला बुरीतो, बुरीतो ये मैक्सिकन डिश है, आप लोग इसे रोटी भी कह सकते हैं, मैक्सिकन रोटी। इसमें कुछ नहीं लगता, इसमें सिर्फ आटा, जैसे आप लोग घर पे रोटी बनाते हैं, इट्स अ सेम। It's a very easy and healthy. ये बिल्कुल सिंपल बनाया गया आपके लिए, ताकि आप लोग घर पे भी बना सके। ये अमूल दही है, एक्चुअली इसमें क्रीम चीज यूज होता है, क्रीम चीज ऑलमोस्ट सेम लाइक अमूल दही। शेफ, देयर इज अनदर रिक्वेस्ट, थेपला का आटा कैसे बनाया है? थेपला ये प्लेन आटा है, जो आटा हम लोग यूज करते हैं वही सेम आटा है, इसमें थोड़ा सा घी डाला हुआ है और साथ में वाटर, मतलब पानी यूज किया, जैसे हम लोग ब्रेड के लिए बनाते हैं, उसमें जीरा पाउडर, मसाला, थोड़ा हल्दी पाउडर, चॉप्ड धनिया। सिर्फ देयर इज अनदर रिक्वेस्ट मोर, कि अगर किसी को अगर ये रेसिपी की पूरी डिटेल्स अगर चाहिए होगी तो हाउ दे विल कांटेक्ट टू यू, कैन यू शेयर योर कांटेक्ट डिटेल्स? मुझे मैसेंजर में आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैसेंजर आई विल कांटेक्ट यू, और मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है 9647500306, दैट्स माय पर्सनल कांटेक्ट नंबर, यू कैन कांटेक्ट मी आल्सो।
सो मेरा थेपला यहाँ पे रेडी हो गया, ठीक है। सेफ कॉन्टेक्ट नंबर वंस अगेन प्लीज, 9647500306। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें सावर क्रीम और प्लेन योगर्ट में यूज करूंगा। यहाँ पे सालसा बना हुआ है मेरा, सालसा स्प्रेड, इसमें टमेटो, ऑनियन, कैप्सिकम ये सौते करके फिर इसको प्रिजर्व किया गया है। ये होममेड है मेरा। इसमें आप क्लोज करके भी दिखा सकते हैं। सिर्फ देयर इज अनदर रिक्वेस्ट, थेपला में क्या आपने इंग्रेडिएंट्स यूज किए हैं? थेपला में जैसे आपने बताया मैंने स्पिनच यूज किया और आटा, पानी, थोड़ा सा घी। अब इसके मैंने भी थोड़ा सा जुकीनी डालूंगा। थोड़ा सा रेड बेल पेपर, येलो बेल पेपर, थोड़ा टमेटो, कुक सम ऑनियन, एवोकाडो वेरी हेल्दी है, इट्स वेरी गुड फॉर द स्किन, फॉर ग्लो स्किन। आई पुट सम सॉल्ट ऑन इट, सम आइसबर्ग लेटस, आई यूज सम कॉटेज चीज, आई डोंट यूज द चीज बिकॉज इट्स ऑलमोस्ट 10 past 11 टू मेक इट हेल्दी, सो दैट्स वाई मैंने चीज नहीं यूज किया, पनीर यूज किया इसमें। सम ब्लैक पेपर, फ्रेश ब्लैक पेपर, सम धनिया। सिर्फ देर इज अनदर रिक्वेस्ट, इस रेसिपी की एक बार फिर से आप डिटेल्स प्लीज शेयर कीजिए। ठीक है, इसको मैंने दोबारा रिपीट करता हूँ बाद में। मेरा रेडी हो गया, इसमें थोड़ा सा गार्निशिंग करूंगा। थोड़ा कॉर्न सॉस है, सिर्फ अनदर रिक्वेस्ट, गार्निशिंग किस किस चीज से ऑर्डर कर सकते हैं? गार्निश किसी भी चीज से कर सकते हैं आप। स्पाइसी सॉस,
in between, if I can tell you that Amul, really, as we know that the taste of India, and as chef, we can see that the dish which we have prepared is really very tasty. Chef, there is a small request that can we make bigger thepla? Actually, ये 5 या 6 इंच तक होता है, but मेरा ये थेपला almost 8 इंच का है. It's too big already. Okay. So as you can see, ये मेरा थेपला रेडी है. इट्स रियली लुकिंग वेरी नाइस. इफ मोस्ट ऑफ द कमेंट्स इज कमिंग. एक्चुअली एक कोल्ड डिश ही है. इसमें सारे जैसे आप लोग सैंडविच खाते हैं, बिल्कुल प्लेन. इसमें ये कुक्ड नहीं है. ठीक है, एक दूसरा बुरितोस भी बनाएंगे जो कि मेरा फूडियर है. मैं इसको साइड में रखता हूँ. Lots of thanks is coming, chef. Nice decoration and looking really very tasty. Actually, ये रात के टाइम है, तो इसलिए मैंने कुछ हेवी खाना नहीं बनाना चाहता, क्योंकि शायद आप लोगों को डिनर हो चुका है, कोई स्नैक्स में खाता है या तो कोई स्किप देयर डिनर, तो ये आप खा सकते हैं. ये थोड़ा सा हेवी भी है और लाइट भी है. आपको पेट भर जाएगा इतना है, और थोड़ा लाइट के वजह से आप इसको एंजॉय भी कर सकते हैं, बिल्कुल सैंडविच की तरह. आपको ज़्यादा किचन में जाके गैस नहीं जलाना, दूसरा कुछ नहीं करना. सिर्फ अनदर रिक्वेस्ट, आप सेकंड डिश जो बना रहे हो उसका क्या रेसिपी का नेम है? सेम बुरितोस है. बुरितोस बहुत तरह का है. जैसे मैंने पहले वाला जो बनाया अभी, वो एक्चुअली कोल्ड में है, तो अभी इसको मैं ग्रेवी के साथ भी बना सकता हूँ. जैसे कि मेरे यहाँ पे काफ़ी कॉलीग्स है, मेरा फ्रंट ऑफिस मैनेजर है ज्योति कंदन, वेरी फूडी गाय, सो ही लाइक्स द बुरितोज. ही शोइंग मी कि शेफ थोड़ा ग्रेवी के साथ बनाओ इसको. तो ऐसे जो फूडी है उसके लिए मैं एक और बुरितो बनाऊँगा, जिसको वेट बुरितो कहा जाता है, वो ग्रेवी के साथ आएगा. तो मैं आज बनाऊँगा मोले ग्रेवी. Actually, mole sauce. It's called mole sauce. Quite spicy Mexican sauce. Let's go. Mole sauce के लिए मैं थोड़ा सा बटर लूंगा यहाँ पे. आई वाज द अमूल शेफ. जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मैक्सिकन लोग जो है वो भी स्पाइसी खाते हैं, बहुत स्पाइसी खाते हैं. दे ऑल्सो यूज द क्लोव्स एंड नटमेग, ब्लैक पेपर एंड ऑफ कोर्स द चिलीज. ओके, सो आई गोना पुट सम जीरा. Lots of butter for my foodie guest.
4 cloves. I put a little bit of black pepper. Put some garlic on it. Some chopped onion. मुझे सॉस जो है उसमें थोड़ा सा पीनट जाता है, so I put some peanut on it. I'm gonna put some raisin. मैक्सिमम जो सॉस बनता है मैक्सिमम टोमेटो बेस्ड सॉस यूज होता है वहां पे. मैंने पुट लिटिल बिट ऑफ सॉल्ट ऑन. क्योंकि मेरे सॉस में ऑलरेडी टोमेटो ऑनियन हैव सम कैप्सिकम या लिटिल बिट ऑफ विनेगर ऑन इट. जैसे कि एक गुजराती भी है, तो आई गोना मेक अ लिटिल बिट ऑफ मिक्सिंग विद आवर गुजराती फॉर द गुजराती पीपल. एंड आई हैव ए सम टोमेटो ग्रेवी, दैट्स अ इंडियन ग्रेवी. ओके, सो एज यू नो इट्स अ टोमेटो बेस्ड आल्सो. इसमें टोमेटो है, थोड़ा काजू यूज होता है इसमें, थोड़ा कैप्सिकम जाता है, द जिंजर एंड पेस्ट. सो आई गोना पुट सम ग्रेवी ऑन. Salt, a pinch of cumin powder, and here we have 5 spices here. And lots of comment as yummy chef. Okay. I'm gonna use some more gravy. A little bit of hot sauce. And some chili powder. Put a little bit of water on it. सॉस रेडी हो गया. आई विल मेक द अनदर थेपला. अगेन सम घी.
save another request. Both the thepla please? Which you have used, can we use the thepla which you have made for both the dishes? Can we use for this? The thepla jo aapne first time mein jo banaya hai, ye thepla dono dish ke liye same thepla. Right. Same thepla. गुड़ी तो आप इसमें लंच में भी खा सकते हैं, इसको ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं और इसको डिनर में भी खा सकते हैं। I will take some immunity boost, okay? And I'll let you know better later on. मेरा थपला रेडी हो गया। I'll put the other stuff here. I'll put some salt on first. इसलिए कि गुजरात वेजिटेरियन प्लेस है, लेकिन जो भी नॉन वेजिटेरियन जो है आप इसके चिकन के साथ, मोस्टली ये बीफ पोर्क इसके साथ जाते हैं, बट यहाँ पे आप लोग चिकन भी यूज़ करते हैं जो नॉन वेज करते हैं। और मैं इसमें थोड़ा सा बीन्स डालूँगा। बेसिकली जो टेक्सास साइड में है वहाँ पे बीफ बुरीतोस बहुत फेमस है, उसके साथ बीन्स जाते हैं। So it's called beef burritos, but here we're gonna use some corn, some kidney beans. Gonna use some onion. Some pepper. Gonna use some jalapeno. Some coriander. इसमें मैं यूज करूंगा सम मोले सॉस। Chef, another request. Another some please? Viewers had joined recently. So, what is the recipe name? It's called wet thepla burritos. So, with a mole gravy.
mole sauce. With thepla burritos. Some fresh coriander leaves. और ये हो गया वेट थेपला बुरितोस मोले सॉस के साथ. मोले सॉस बेसिकली मैक्सिकन सॉस है, लेकिन इसमें हम इसलिए कि ये गुजराती कम मैक्सिकन डिश यूज़ किया, तो इसीलिए हम टमेटो ग्रेवी यूज़ किया इसे मोले सॉस के साथ. और अगर मिक्स है मोले सॉस. लॉट्स ऑफ रिक्वेस्ट इज कमिंग दैट इट्स लुकिंग वेरी यमी शेफ. और इसके साथ यहाँ पे बनाएंगे थोड़ा सालसा. इट्स अ फेमस लॉट्स ऑफ कोरिएंडर लीव्स, अ लिटिल बिट ऑफ सिर्फ रिक्वेस्ट इंग्रेडिएंट्स इन सालसा. दैट्स अ टोमेटो एंड ऑनियन, दैट्स अ कोरिएंडर लीव्स, यू कैन कॉल अ सिलेंट्रो. ओके, लेमन जूस ऑन इट. Olive oil on it. I'll put a one chopped jalapeno. ये हो गया टमेटो सॉल्सा. ओके, यू कैन हैव विथ माय फूड बुरितोस. ओके, ये ग्लुकामोले सॉस है और ग्लुकामोले सलाद यू कैन से ये एवोकाडो टोमेटो ऑनियन या फिर पुट एन ऑलिव ऑयल लिटिल बिट ऑफ सिलेंट्रो एंड चॉप्ड चिली ऑन इट. इट्स कॉल्ड ग्यूकामोले. सो यू कैन एंजॉय ऑल दिस फूड विद द साल्सा एंड द ग्यूकामोले एंड ऑफ कोर्स द साउर क्रीम विच वी यूज अमूल कर्ड. ओके, सो मेरा बुरितोस रेडी है एंड यू कैन एंजॉय. बट फूड के साथ जब तक ड्रिंक्स ना हो तो फूड का थोड़ा सा इनकम्प्लीट रह जाता है. तो आइए एक छोटा सा ड्रिंक्स आपके लिए. ये मेरा बना हुआ है यहाँ पे. इट्स कॉल्ड डेटॉक्स वाटर. सो वेरी गुड फॉर योर हेल्थ एट द नाइट टाइम्स. सो आई विल से यू फॉरगेट द कोका कोला और एनी अदर एसेट ड्रिंक्स. ओके, बेटर ड्रिंक्स दिस वन. It's a very good for health. Okay, it's good for digest. It's good for your
immunity boosting. It's good for your mood, your concentration, your headache. Okay, that's a lot of things. It's for your health. Okay, and it's a very good for your skin also. जो भी ये फैट लूज करते हैं सो इसमें आपका लॉट्स ऑफ फ्रूट्स वी हैव इनसाइड ओके वी हैव एप्पल हेयर वी हैव कुकुम्बर वी हैव मिंट लीव्स एंड वी हैव स्वीट लाइम ऑल दोज थिंग्स इज वेरी गुड फॉर द हेल्थ द लॉट्स ऑफ विटामिन विटामिन सी विटामिन बी सिक्स विटामिन बी ट्वेल्व विटामिन के ओके सो आई कैन सजेस्ट यू दिस वाटर लेकिन मुझे मालूम है कि आज के दिन आप जो है आप थोड़ा सा चाहेंगे नहीं इसके साथ और कुछ हो जाए तो मैं इसके लिए आज के लिए एक अलग से ड्रिंक्स मैं आपको बना के दूंगा इसमें डालूंगा थोड़ा सा जिंजर पुट अ वेरी लिटिल ऑफ सॉल्ट honey it's around 2 teaspoon of honey put a little bit of black pepper ये अनार का जूस है सो गोना मेक द कलरफुल ड्रिंक्स पुट अ लिटिल बिट ऑफ अनार जूस और लिटिल बिट ऑफ मिंट लीव जूस गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा स्वीट लाइम ये आज रात के लिए ड्रिंक्स है आपके लिए डिटॉक्स वाटर ओके सो यू कैन एंजॉय माय थेपला बुरितो विद द डिटॉक्स वाटर फॉर टुनाइट इट्स अ वेरी गुड फॉर हेल्थ ओके सो आई सजेस्ट स्किप द अदर ड्रिंक्स एंड हैव दिस डिटॉक्स वाटर थैंक यू सो मच सर एंड थैंक यू अमूल थैंक यू माय ऑल ऑफ माय गेस्ट who give this opportunity here. इस रेसिपी के लिए आप लोग मुझे कभी भी फोन कर सकते हैं मेरा नंबर 9647500306 यू कैन व्हाट्सएप मी और यू कैन सेंड मी इन द मैसेंजर और इन द फेसबुक थैंक यू वेरी मच ग्रेसियस गुड नाइट